सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पर। और हम बिल्कुल भी पॉकेट की बकवास नहीं करेंगे, आपको सीधा बताएंगे। आपको बहुत सारों को प्रॉब्लम होती होगी इस वाले हेडफोन में। बहुत सस्ते से हेडफोन है लेकिन अच्छे हैं। इसका नाम है P47 हेडफोन का नाम है। और इसमें एक प्रॉब्लम सबको दिक्कत होती है कि इसमें क्या होता है कि ये कनेक्ट तो हो जाता है लेकिन मतलब इसमें वॉइस नहीं आ रही बहुत सारा की। मतलब थोड़े दिन चलता है लेकिन उसके बाद इसमें क्या होता है कि वॉइस नहीं आ रही है। कनेक्ट होने की वॉइस आ रही है लेकिन इसमें जो अपन वीडियो प्ले करते हैं या म्यूज़िक प्ले करते हैं तो उसकी वॉइस बिल्कुल भी नहीं आ रही है। इसको बिल्कुल आसान तरीके से सुधारेंगे अपन। कुछ नहीं करना है, नॉर्मली इसको पहले कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, नॉर्मल कनेक्ट हो रहा है उसे कनेक्ट कर लेना है। फिर इसके जो मेन प्ले का बटन होता है ये वाला, मेन प्ले का बटन होता है ये वाला, इस प्ले के बटन को आपको 2 बार क्लिक करना है। 2 बार क्लिक करेंगे, उससे क्या होगा कि किसी पे एक कॉल लग जाएगी। जो आपके फर्स्ट में जिसने आपको मतलब आपने जिसको लास्ट टाइम कॉल लगाया होगा उस पर कॉल लग जाएगा। कुछ नहीं, नॉर्मली ऐसे कॉल लगाना है। अगर इसमें वॉइस आ गई है, वो बोलता है ना जो भी मतलब कॉल पे लगने के बाद जो भी जिसकी भी रिंगटोन होती है कुछ भी, अगर इसमें वॉइस आ गई है तो समझ लीजिए आपका हेडफोन ठीक हो गया है। फ़ोन को काट कर दीजिए और फिर किसी भी वीडियो को प्ले कीजिए, किसी भी म्यूज़िक को प्ले कीजिए, आराम से आपकी वीडियो चल जाएगी। धन्यवाद।